बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दरियाओं और मौसम की ताज़ा तरीन अपडेट में आप सभी को वेलकम करते हैं। नाज़रीन, 31 अगस्त और बाज़ इलाकों में जो है 2 सितंबर तक ये बारिशों का सिलसिला रहेगा और आज शाम या फिर कल से जो है मज़ीद इसमें शिद्दत आएगी। ख़ासकर मानसून में डीप डिप्रेशन जो है वो अब सिंध के जो बॉर्डर एरियाज़ हैं उन पर मौजूद है और सिंध में दाखिल हो रहा है। कल से मानसून में भी शिद्दत है और मगरबी हवाओं का एक सिलसिला भी दाखिल होगा। मैं तमाम तर तफसील मौसम के हवाले से भी बता देता हूँ और दरियाओं के हवाले से जो अपडेट है, मैंने पहले भी कहा था कि दरिया सिंध में मज़ीद जो है पीछे के जो मकाम आते हैं चश्मा काला बाग उन पर भी सैलाबी सूरत हाल बन सकती है। तो तमाम तर अपडेट मैं आप लोगों को दे देता हूँ, फिर आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि दरियाओं में क्या सूरत हाल बन रही है। पंजाब में मौसम के हवाले से अगर हम बात करें तो पोटोहार रीजन, जेहलम, मियांवाली, सरगोदा, गुजरांवाला, फैसलाबाद, हाफिजाबाद, गुजरात, शेखुपुरा, नरोवाल, लाहौर, मुल्तान, लोधरा, खानेवाल, मुजफ्फरगढ़, बहावलपुर, रहीम यार खान, राजनपुर और डेरा गाजी खान में 31 अगस्त तक शदीद मूसलाधार बारिशों की आवाज़ें गए। उसके अलावा अगर हम बात करें बलूचिस्तान की तो बलूचिस्तान में कोयटा, योब, ज़ियारत, कलात, लोरालाई, सिब्बी, खुलदार, पंजगोर, तुरबो, तावारान, पिसनी, गवादर और माड़ा में जो है यहाँ पर भी 31 अगस्त तक तेज़ मूसलाधार बारिशों की आवाज़ें गए। इसके अलावा अगर सिंध की बात करें तो कराची, हैदराबाद, ठट्ठा, थारपारकर, बदीन, उमरकोट, दादू, सक्कर, लड़काना, जैकबाबाद, कश्मोर, खैरपुर और शिकारपुर में जो है यहाँ पर भी मूसलाधार बारिशों की पेशन गोई है। यहाँ पर इन तमाम एरियाज़ में 31 अगस्त तक। इसके अलावा जो है अगर हम बात करें केपी की तो दीर, चित्राल, चारबाग, मालाकंड, हज़ारा, सवाबी, मर्दान, पिशावर, चारसदा, हरीपुर, मानसेरा और एबटाबाद, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर में भी वक्फे से मोतदिल से मूसलाधार बारिशें बन सकती हैं, ख़ासकर 2 सितंबर तक। अगर हम अब दरियाओं की बात करते हैं, इस वक्त दरिया सिंध में जो है सैलाबी सूरत हाल पहले से भी मौजूद है, अब एक नए मकामात पर भी सैलाबी सूरत हाल बन चुकी है। दरिया सतलुज गंडा सिंह वाला पर इस वक्त पानी का अखराज 1014 है, सुलेमान की पर 11,600 है, इस्लाम पर 7,400 है, पानीनद पर 49,000 है, दरिया रावी जस्टर पर इस वक्त पानी का अखराज 14,000 है, शादरा पर 15,000 है, बलूकी पर 20,000 है और सिधराई पर 17,000 है। दरिया चनाब मराला पर इस वक्त पानी का अखराज 22,000 है, खानकी पर 37,000 है, कादराबाद पर 21,000 है और त्रिमू पर 20,000 है। दरिया नीलम जहलम की बात करें तो मुजफ्फराबाद पर पानी का अखराज 6,700 है, 2 मील पर 13,000 है, चटर क्लास पर 21,000 है, आज़ाद पत्तन पर भी 21,000 है, कोटली से 5,000 है, मंगला डैम से 8,000 है और रसूल से भी 5,000 है। इस वक्त अगर हम बात करें दरिया सिंध की तो सकरदो पर पानी का अखराज 1,16,000 है, प्रताप ब्रिज पर 1,53,000 है, बिशाम पर 1,67,000 है, तरबेला डैम से 1,55,000 है, काबुल से 33,000 है, कालाबाग से 2,19,000 है। नाज़रीन, चश्मा पर निचले दर्जे का सैलाब है क्योंकि यहाँ पर बारिशें भी हुई हैं और पीछे से पानी जो है वो 2,40,000 के लगभग क्रॉस हुआ है कालाबाग से, तो थोड़ा बहुत पानी मज़ीद मिल गया है, तो 2,53,000 क्यूसेक यहाँ से अखराज है और चश्मा पर निचले दर्जे का सैलाब है। तोसा पर 1,69,000 क्यूसेक अखराज है, यहाँ पर नॉर्मल सूरत हाल है। तोसा पर भी सैलाबी सूरत हाल बन सकती है। गुड्डू पर इस वक्त निचले दर्जे का सैलाब है, 2,43,000 अखराज है, यहाँ पर भी इस सपेल के बेस दरमियाने दर्जे का सैलाब बन सकता है। सक्कर पर निचले दर्जे का सैलाब है, 2,97,000 क्यूसेक अखराज है, कोटरी पर 3,20,000 जो है अखराज हो रहा है, यहाँ पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है। नाज़रीन, ये थी आज के हवाले से दरियाओं की अपडेट। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।